म्यूट न होने के बावजूद वो बात करने के लिए बॉडी लैंग्वेज पर निर्भर थे। वो शेल्फ से दवा लेते समय इतनी सावधानी से और धीरे से दवा लेते हैं कि मानो टाइम बम पकड़ा हो। उबड़ खाबड़ रेतीली जमीन पर नंगे पांव चलना, ये परिवार बड़ा अजीब था और कोई भी शोर मचाने से डरता था। जैसे ही वे एक पुल पर चल रहे थे, तब अचानक एक आवाज सुनाई देती है। उसके फादर ये आवाज सुनकर डर जाते हैं। यह आवाज एक छोटे लड़के के हाथ में रहे खिलौना हवाई जहाज की थी। उसके फादर जल्दी से उस बच्चे की ओर दौड़ते हैं, जबकि ऐसा लग रहा था कि पास के जंगल से कोई हमला कर रहा है। महिलाएं अपने मुंह को कसकर ढक लेती हैं। ये पृथ्वी थी कई वर्षों बाद, जहां पर मनुष्य को मॉन्स्टर्स द्वारा पूरी तरह से नष्ट कर दिए गए थे, जिन्हें वे देख नहीं सकते थे। लेकिन मॉन्स्टर की सुनने की तीव्र पावर से वो अपने शिकार को आसानी से मार देते थे। कोई भी आवाज तुरंत खतरे को न्योता देती है। पूरी दुनिया में शायद ये एक ही फैमिली बची थी। मॉन्स्टर्स द्वारा हमला किए जाने से बचने के लिए उन्होंने केवल निगरानी कैमरों के साथ बेसमेंट में रहने का साहस किया।